दोस्तों हर किसान का सपना होता है कि वो एक ट्रैक्टर खरीदे, लेकिन बहुत से किसान हैं जो नया ट्रैक्टर तो बिल्कुल ही कभी परचेज नहीं कर सकते, लेकिन उनका बजट इतना जरूर होता है कि वो पुराना ट्रैक्टर खरीद सकते हैं। दोस्तों अगर आप भी पुराना ट्रैक्टर खरीदने की सोच रहे हैं या खरीद रखा है तो शायद ये वीडियो आपके लिए बहुत ही मददगार साबित हो सकता है। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं एग्रीटेक गुरुजी और मैं हूं आपका दोस्त सुरेश जाट। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हम पुराना ट्रैक्टर खरीदते वक्त किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए या कौन सा ट्रैक्टर या कौन सी कंपनी का ट्रैक्टर हमको खरीदना चाहिए। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको एक बात तो क्लियर कर दूं कि मैं किसी भी पर्टिकुलर कंपनी के लिए कोई ट्रैक्टर आपको सजेस्ट नहीं करूंगा, क्योंकि सारे ट्रैक्टर लगभग सारे कंपनियों के ट्रैक्टर आपको बढ़िया ही मिलेंगे। छोटी मोटी किसी ट्रैक्टर कंपनी में कोई दिक्कत हो सकती है, लेकिन अगर आप पुराना ट्रैक्टर खरीदने की सोच रहे हो तो सबसे पहले आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि आप उस ट्रैक्टर का कहाँ कहाँ इस्तेमाल करने वाले हैं। माना कि आपको रोटावेटर चलाना है, थ्रेसर चलाना है, यानी कि जहाँ जहाँ पीटीओ पावर ट्रैक्टर की काम आएगी वहाँ वहाँ आपको एक चीज़ ध्यान रखना है कि आप वो ट्रैक्टर खरीदने की कोशिश कीजिएगा या वो ट्रैक्टर ढूंढने की कोशिश कीजिए जिसका पीटीओ पावर सबसे बढ़िया हो। इसी तरह अगर आप हेवी लोड पे ट्रैक्टर चलाना चाहते हैं, जैसे कि खदानों में बजरी पे या किसी हेवी वजन पे आप ट्रैक्टर को चलाएंगे, तो आपको कम से कम हेवी एचपी का ट्रैक्टर देखना पड़ेगा। इसके अलावा भी आप जैसे कि खेतों में जुताई के लिए ट्रैक्टर चला रहे हैं तो वहाँ आपको कम एचपी का ट्रैक्टर भी होगा तो चल जाएगा, लेकिन आपको ये देखना है कि उसकी लिफ्ट कहीं प्रॉब्लम तो नहीं कर रही है। अगर लिफ्ट वगैरह सब ठीक ठाक है तो उन श्रेणियों में आप पुराना ट्रैक्टर परचेज कर सकते हैं। अब पुराना ट्रैक्टर खरीदने के लिए सबसे महत्वपूर्ण टिप्स ये है, या तो आप सबसे सस्ता ट्रैक्टर ढूंढ लीजिए, यानी कि मार्केट में आपको बहुत से पुराने मॉडल जैसे कि सन 80 के आसपास से लगा के 90 2000 तक के ट्रैक्टर, 2010 तक के ट्रैक्टर मिलेंगे। लेकिन आप जितना पुराना ट्रैक्टर लेंगे उतना ही आपको वो ट्रैक्टर सस्ता मिलता जाएगा। अब यहाँ मेनली दो फंडे आपको मिलेंगे। अब सबसे सस्ता ट्रैक्टर लेके उसमें लगभग 1 लाख रुपए के आसपास आप इन्वेस्ट कर दीजिए, यानी कि उसकी मरम्मत वगैरह करवा लीजिए, इंजन की सर्विस से लगा के टायर वगैरह सारी चीज़ें कंप्लीट करा के आप एक सस्ते ट्रैक्टर को लेके उसको आप बढ़िया कंडीशन का रूप दे सकते हैं। दूसरी चीज़ ये है कि आप थोड़ा सा बजट ज़्यादा इन्वेस्ट करके आप एक ठीक ठाक एवरेज रेंज का ट्रैक्टर ले लीजिए, जिसमें आपको ट्रैक्टर लेते ही किसी प्रकार का काम नहीं करवाना पड़े। यानी कि अगर आपका बजट तो मान लीजिए 2 लाख रुपए ही है, अगर या तो आप 80,000 से लगा के लाख रुपए का ट्रैक्टर ले लीजिए और उसमें 1 लाख रुपए लगा दीजिए, या फिर 1.5 लाख से 2 लाख की रेंज का ट्रैक्टर ले लीजिए। लेकिन कभी कभी क्या होता है कि सबसे सस्ता ट्रैक्टर लेके उसमें काम करवाना काफ़ी बढ़िया रहता है, क्योंकि हम अपने हिसाब से उस ट्रैक्टर में इंजन के वगैरह सर्विस पार्ट्स वगैरह करवा सकते हैं। लेकिन पुराना ट्रैक्टर लेते वक्त ये भी ध्यान रखिए कि कोशिश कीजिए ज़्यादा मतलब 90 मॉडल से लगा के 70 के आसपास का ट्रैक्टर न लेने की कोशिश करें, क्योंकि ऐसे तो लगभग सारे ट्रैक्टरों की सर्विस हो जाती है, लेकिन बहुत सी ट्रैक्टर कंपनियां बंद हो चुकी है या उनके पार्ट्स आज की तारीख में अवेलेबल नहीं होते हैं और आपको सर्विस कराने में बड़ी दिक्कत हो सकती है। दूसरी बात यह भी है कि आप जितना पुराना ट्रैक्टर लोगे उतना ही ट्रैक्टर का मेंटेनेंस आपको ज़्यादा लगेगा, यानी कि जितना पुराना ट्रैक्टर लिया उतना ज़्यादा मेंटेनेंस। हालांकि मेंटेनेंस इतना ज़्यादा कुछ नहीं होता है, लेकिन मान लिए जैसे आज आप गियर का काम करा के लाए, कल आपको लिफ्ट का काम मिल जाएगा, परसों आपको डिफरेंशियल की प्रॉब्लम हो जाएगी, इंजन की प्रॉब्लम हो जाएगी, या पुराने ट्रैक्टरों में जो डीआई पंप नहीं होते थे उनमें डायफ्राम वगैरह की समस्या है, तो इस तरह की समस्या आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी। अगर आप वही 2000 के बाद का ट्रैक्टर यानी 2010 तक का ट्रैक्टर परचेज करते, आपको महंगा जरूर मिलेगा ट्रैक्टर, लेकिन उसका आपको मेंटेनेंस खर्चा थोड़ा कम आएगा। हालांकि मेंटेनेंस खर्चे पे आप चाहेंगे तो बहुत जल्द आपके लिए एक वीडियो बना दूंगा कि एक पुराने ट्रैक्टर में कितना मेंटेनेंस आ सकता है। अगली चीज़ हम देखें कि पुराना ट्रैक्टर खरीदने के लिए हमको और किस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए, तो आप कोशिश कीजिए कि आप उन्हीं कंपनियों के ट्रैक्टर खरीदें जो कि हाल फिलहाल में बाजार में चल रही है कंपनियां और अच्छी कंडीशन में चल रही है। ऐसा नहीं हो कि आपने एक ऐसी कंपनी का ट्रैक्टर ले लिया जो कंपनी बाजार में है ही नहीं, तो आपको उसकी सर्विस और पार्ट्स के लिए काफ़ी प्रॉब्लम हो जाएगी और बहुत सी बार इस तरह के ट्रैक्टर कबाड़ के रेट भी नहीं बिक पाते वापस। जब आप कोई ट्रैक्टर पुराना डिसाइड कर ले तो सबसे पहले उस ट्रैक्टर को चला के देखें, किसी स्पेशलिस्ट आप मिस्त्री को ले जाके उस ट्रैक्टर को दिखा सकते हैं, चलवा के बता सकते हैं, या अगर आपके साथ या साथी कोई दोस्त काफ़ी सालों से ट्रैक्टर चला रहा हो, ट्रैक्टर के बारे में थोड़ी बहुत समझ रखता हो, तो उस आदमी को ले जाके आप उस ट्रैक्टर को दिखा सकते हैं। क्योंकि अगर स्पेशलिस्ट आपके साथ अगर कोई होगा तो वो ट्रैक्टर की जो कीमत निर्धारित करने में आपका काफ़ी मददगार हो सकता है, क्योंकि
बहुत सी बार क्या, जैसे कि मान लिया मैं ओनर हूँ, मेरे को कोई ट्रैक्टर बेचना, तो मैं तो मेरे ट्रैक्टर की किसी बुराई को तो आपको बताऊंगा नहीं, सारी अच्छाई के साथ आप मैं उस ट्रैक्टर को बेचने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा कीमत की भी मांग करूंगा। लेकिन अगर उस चीज़ का कोई स्पेशलिस्ट अगर आपके साथ है तो उस चीज़ को वो डेफिनेटली उसकी कमी को गिना के उसकी कीमत तो कम करवा पाएगा। और दोस्तों, सबसे एक महत्वपूर्ण चीज़ आपको मैं बताना चाहूँगा, अगर आप ट्रैक्टर और ट्रॉली दोनों लेते हैं तो ट्रैक्टर का इंजन वगैरह तो आप रिपेयर करवा ही रहे हैं, सारी चीज़ें, कोई दिक्कत नहीं। सबसे मोस्ट चीज़ है ट्रैक्टर के टायरों की कंडीशन देख लीजिए आप। अगर ट्रैक्टरों के टायर की कंडीशन मान लीजिए 1 साल चलने लायक भी नहीं है, तो आपको अगर सारे टायर चेंज कराने तो लगभग ट्राली ट्रैक्टर के चारों व्हील चेंज कराने में लगभग आपको 1 लाख रुपए के आसपास, 90,000 से 1 लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट लगेगा। तो यानी कि आपके कुल बजट में 1 लाख रुपए तो आपको टायरों का खर्चा अलग से बैठ जाना है। तो कोशिश ये कीजिए कि ट्रैक्टर के इंजन को देखने के साथ साथ उसके टायरों की कंडीशन को भी देखें। और अगर ऐसा ट्रैक्टर मिल जाए कि जिसके टायर कम से कम 4 से 5 साल तो चल ही जाएँ तो सोने पे सुहागा है। क्योंकि इतना महंगा अपन ट्रैक्टर भी ले रहे हैं और लेते ही उसमें टायर डलवाने रह जाएँ तो आप जानते हैं कि किसानों की हालत वैसे ही कमज़ोर है, मैं आपको क्या बताऊँ। बाकी जो थोड़ी बहुत कुछ मेरे को जानकारी थी मैंने आपके साथ शेयर कर दी। इसके अलावा अगर और भी कोई ऐसी चीज़ है जो ध्यान रखने योग्य है, जो मेरे से छूट गई, तो आप नीचे कमेंट में मुझे बता सकते हैं, ताकि एक अलग से एक वीडियो बना के उस वीडियो में हम इन चीज़ों को शामिल कर लें। फिलहाल के लिए इस वीडियो के बारे में आपका क्या सोचना है, क्या पुराने ट्रैक्टर किसानों को खरीदते वक्त और किन चीज़ों को ध्यान रखना है, ये बात भी आप मुझे बता सकते हैं। इस वीडियो के बारे में आपका क्या सोचना है, इस बारे में अपनी राय कमेंट करना ना भूलें। फिलहाल के लिए वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया और यहाँ तक इस वीडियो को देख लिया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिए, ताकि हो सकता है अगर आपका कोई दोस्त पुराना ट्रैक्टर खरीदने की सोच रहा हो तो शायद ये वीडियो उसकी थोड़ी बहुत मदद कर दे। फिलहाल के लिए वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।